लाइट की स्पीड के बारे में तो सब जानते हैं कि उसकी रफ्तार 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड होती है। इलेक्ट्रिक करंट की स्पीड 1,86,000 माइल पर सेकेंड होती है। जबकि क्या आपको पता है कि एक छींक की गति 90 to 100 माइल्स पर आवर से अधिक तक पहुंच सकती है और इस छींक से 1 लाख से अधिक बूंदें निकल सकती हैं। एक दिलचस्प जानकारी है, जिस तरह हमारा मस्तिष्क यादों को स्टोर करके रखता है, वैसा ही कुछ कुछ हमारी नाक भी करती है। हमारी नाक 50,000 डिफरेंट टेस्ट को याद कर सकने में सक्षम है। और ऐसे बेहतरीन जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।